नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल A to Z रिपेयरिंग में। दोस्तों ये एक हमारे पास फिलिप्स का 24 इंच का LED टीवी आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए। तो इसमें फॉल्ट क्या है कि इसमें लाइन देने के बाद स्टैंड बाय से रिलीज होता है, बट डिस्प्ले पे कोई लाइट कोई ग्राफिक्स नहीं आता है। तो अभी मैं इसमें लाइन दे करके आपको दिखा दे रहा हूँ कि क्या। देखिए इसमें मैं लाइन दे दिया हूँ और इसका जो LED है वो इंडिकेटर है वो ग्लो हो रहा है। तो अभी इसको स्टैंड बाय से रिलीज करते हैं। तो इसका माइक्रो स्विच ख़राब है तो इसका स्विच को डायरेक्ट करना होगा। देखिए ये लाइट जलना बंद हो गया है, तो स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है। तो अब जो है मैं इसका डिस्प्ले दिखा दे रहा हूँ आपको। देखिए डिस्प्ले पे कोई लाइट नहीं है और ग्राफिक्स भी नहीं है, ग्राफिक्स में देख लिया। और इसका जो बैकलाइट है इसको LED टेस्टर से भी चेक करके देख लिया, इसका बैकलाइट ओके है। और इसका बैकलाइट सप्लाई जो है यहाँ पे 23 वोल्ट 24 वोल्ट के लगभग आता है। तो अभी मैं इसका सारा सप्लाई को चेक करके दिखा देता हूँ कि कहाँ पे कितना सप्लाई मिल रहा है। तो देखिए मीटर को सबसे पहले 20 वोल्ट DC रेंज में सेट करना है और सबसे पहला सप्लाई जो है वो यहाँ पे चेक करना है। देखिए यहाँ पे 3.3 वोल्ट मिल रहा है। इसके बाद यहाँ भी उतना ही मिलता होगा 3.3 वोल्ट। इसके बाद इधर जो है देखिए इस वाले पिन पे हमारा कितना मिल रहा है 5.1 वोल्ट, ठीक है, यानी 5 वोल्ट मिल रहा है। इसके बाद इस फ्लैश IC के इस वाले पिन पे हमारा 3.3 वोल्ट मिलना चाहिए। देखिए यहाँ पे 3.3 वोल्ट मिल रहा है, यानी कि फ्लैश IC पर भी हमारा सप्लाई ओके है। इसके बाद इस रेगुलेटर पे चेक करते हैं तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे 1.8 वोल्ट मिल रहा है, जो कि ठीक है। इसके बाद इसका बीच वाला पर भी 1.1 वोल्ट मिल रहा है। इसके बाद इसके किनारे जो है देखिए यहाँ पे 5.1 वोल्ट मिल रहा है, ये भी रेगुलेटर सही है। अब इस रेगुलेटर पे चेक करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब स्टैंड बाय से सेट ऑन होगा तभी जो है यहाँ पे सप्लाई आएगा। तो अभी स्टैंड बाय से ऑन हो रहा है तो 3.3 वोल्ट यहाँ मिल रहा है और यहाँ भी जो है देखिए 5 वोल्ट मिल रहा है। तो ये सप्लाई भी जो है ये रेगुलेटर भी जो है हमारा ओके है, ठीक है। तो अब जो है क्या देखना है, अब जो बैकलाइट का जो है इसका सप्लाई को चेक करके मैं दिखा दे रहा हूँ। बैकलाइट का सप्लाई चेक करने के लिए 200 वोल्ट DC रेंज में मीटर को सेट करना होगा। देखिए यहाँ पे 23 वोल्ट मिल रहा है, ठीक है, 23.5 वोल्ट देख सकते हैं। बैकलाइट का भी जो है हमारा वोल्टेज ओके है, लेकिन बैकलाइट नहीं ग्लो हो रहा है। तो अभी जो है आगे और भी सप्लाई चेक करेंगे। इसका जो LVDS का सप्लाई है उसको चेक करेंगे। तो LVDS का जो मेन सप्लाई होता है VCC, उस सप्लाई को चेक करना है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा पैनल जो है 12 वोल्ट का है, यानी कि इस टिकोन बोर्ड पे 12 वोल्ट इन होता है VCC सप्लाई। तो यहाँ पे हमारा VCC सप्लाई जो है आया हुआ है, देखिए यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारा 12 वोल्ट मिलना चाहिए, ठीक है। तो मीटर को 20 वोल्ट DC रेंज में सेट कर लेंगे और यहाँ पे 12 वोल्ट चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है 8 वोल्ट मिल रहा है, 7 वोल्ट मिल रहा है इस तरह। और इस जैक पे जो है चेक करते हैं तो यहाँ भी इतना ही मिल रहा है। तो यहाँ पे वोल्टेज हमारा ड्रॉप कर रहा है। तो सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि ये जो वोल्टेज ड्रॉप कर रहा है ये मदरबोर्ड से कर रहा है या ये टिकोन बोर्ड से कर रहा है। तो इसको जानने के लिए ये पट्टा को खोल देते हैं। देखिए ये पट्टा को खोल दिए। अब जो अगर हमारा सप्लाई ड्रॉप करेगा तो जानेंगे कि ये मदरबोर्ड का ही प्रॉब्लम है, और अगर सप्लाई ओके है तो ये टिकोन बोर्ड का प्रॉब्लम होगा। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं कि ये रिबन खोलने के बाद भी जो है हमारा सप्लाई जो है यहाँ पे ड्रॉप कर रहा है, 12 वोल्ट प्रॉपर नहीं मिल रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है, ये 12 वोल्ट ड्रॉप कर रहा है। तो 12 वोल्ट जो है यहाँ से बनता है इस रेगुलेटर IC से। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है बोर्ड में 24 वोल्ट इन 12 वोल्ट आउट। तो इस रेगुलेटर पे हमें चेक करना है, ये वाला रेगुलेटर है। तो सबसे पहले इस डायोड पे हम चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे कितना सप्लाई मिल रहा है। देखिए यहाँ पे भी हमारा 8 वोल्ट ही मिल रहा है, 7 वोल्ट 8 वोल्ट इस तरह ड्रॉप कर रहा है।
तो ये आईसी जो देख सकते हैं, ये आईसी का फॉल्ट है। करेंगे सबसे पहले तो हम इसमें फ्लक्स लगा के इसको थोड़ा सा हीट करेंगे। इसके बाद ठीक होता है तो ठीक है, नहीं तो फिर दूसरा बोर्ड से, अगर सेम बोर्ड रहेगा, हालांकि मेरे पास तो नहीं है, अगर आपके पास इस तरह का सेम बोर्ड है तो उससे आप इस रेगुलेटर को बदल सकते हैं। तो अगर आपके पास भी ये रेगुलेटर नहीं है तो आपको क्या करना है कि एक स्टेप डाउन कन्वर्टर आता है, उसको आप 24 वोल्ट से 12 वोल्ट में कन्वर्ट करके इस सप्लाई जो है आप दे सकते हैं इस पिन पे दे सकते हैं, तो आपका सेट जो है चालू हो जाएगा। तो अभी हम क्या करेंगे कि यहाँ पे फ्लक्स लगा करके देखते हैं कि काम करता है कि नहीं। फ्लक्स लगा के हीट करके देखते हैं थोड़ा सा। तो दोस्तों यहाँ पे जो 12 वोल्ट का रेगुलेटर आईसी था उस पर मैंने फ्लक्स लगा के हीट करके देखा, फिर भी जो है हमारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो अभी क्या करेंगे, इस तरह का जो स्टेप डाउन कन्वर्टर आता है तो इससे जो है 12 वोल्ट एडजस्ट करके इसमें हम 12 वोल्ट यहाँ पे देंगे। तो अभी देख लेते हैं, इसमें 24 वोल्ट का है तो 24 वोल्ट से जो है 12 वोल्ट में रेगुलेट करेंगे। तो अभी देखिए यहाँ पे चेक करता हूँ, तो देखिए यहाँ पे एक छोटा सा कैपेसिटर है, तो इस पर जो हमारा 24 वोल्ट मिल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे आईसी के इधर से दूसरा नंबर पिन पे देखिए। तो अभी ग्राउंड और 24 वोल्ट जो है इसमें देंगे और ये वाला प्रीसेट से एडजस्ट कर लेंगे 12 वोल्ट। पहले यहाँ पे देख सकते हैं माइनस इन प्लस इन, और यहाँ से माइनस आउट प्लस आउट। तो यहाँ पे 24 वोल्ट देना है और यहाँ से ये प्रीसेट के द्वारा 12 वोल्ट सेट कर लेना है। ये कम भी निकल सकता है और 12 वोल्ट से ज़्यादा भी निकल सकता है। तो यहाँ जो प्रीसेट लगा हुआ है इससे एडजस्ट कर लेंगे 12 वोल्ट। इसके बाद जो है एक माइनस में देंगे और एक जो है 12 वोल्ट जो है ये डायोड पर दे देंगे। यहाँ पे एक छोटा सा डायोड जो देख सकते हैं, तो इधर जो है माइनस है और इधर प्लस है, तो यहाँ पे दे देंगे। अभी मैं कनेक्शन करके दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए ये स्टेप डाउन कन्वर्टर में 24 वोल्ट मैं यहाँ से दिया हूँ, जैसा कि देख सकते हैं ये वाला प्रिंट जो है यहाँ पे गया है। तो यहाँ से मैं 24 वोल्ट दिया हूँ और ग्राउंड यहाँ से दिया हूँ। तो अभी जो है यहाँ का वोल्टेज मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ। देखिए इसमें 12 वोल्ट पर मैं सेट कर दिया हूँ प्रीसेट को घुमा करके, और ग्राउंड तो डायरेक्ट आया ही है, ग्राउंड एक ही होता है, तो आपको ग्राउंड अलग से आउटपुट का देने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी देख सकते हैं 12 वोल्ट जो है सेट हो चुका है हमारा ये प्रीसेट के द्वारा। तो अभी ये 12 वोल्ट हमको कहाँ देना है, ये डायोड पर देना है, ठीक है, इधर देना है यहाँ पे। तो अभी चलिए इसका कनेक्शन करके मैं दिखाता हूँ। तो देखिए इसका कनेक्शन को मैं कंप्लीट कर लिया हूँ। ये 12 वोल्ट को इस डायोड पे दिया हूँ और ये दोनों कनेक्शन को आप पहले ही देख चुके हैं। तो अभी मैं इसमें लाइन दे करके चेक कर रहा हूँ। चलिए इसमें मैं लाइन दे दिया हूँ और अब जो है इसको स्टैंड बाई से रिलीज कर लेते हैं। तो देखिए स्टैंड बाई से रिलीज हो चुका है और देखिए डिस्प्ले का लाइट भी जो है ग्लो हो चुका है, देख सकते हैं, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, देख सकते हैं। और टीवी से जो है अभी ऑन होने का साउंड भी आया है। तो ये केबल खुला हुआ है, तो अभी इस केबल को दोबारा से जो है लगा करके फिर से लाइन देंगे। तो अभी इसका लाइन को मैं डिस्कनेक्ट कर दे रहा हूँ, इसके बाद दोबारा से मैं आपको दिखाता हूँ ये केबल लगाने के बाद में। तो दोस्तों अभी ये केबल तो मैं लगा लिया हूँ और अभी जो है मैं इसमें लाइन दे रहा हूँ दोबारा से। तो चलिए मैं लाइन दे दिया हूँ और दोबारा से इसका स्टैंड बाई को रिलीज करते हैं। चलिए स्टैंड बाई से रिलीज हो चुका है और डिस्प्ले पे लाइट भी ग्लो हो चुका है। यहाँ पे एलईडी जो है ग्लो हुआ है, सो दिख रहा है बैकलाइट इसका। और अभी इसका देखिए ये टीवी हमारा ऑन हो चुका है, देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस ना हो। और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, ग्रुप में शेयर कीजिएगा ताकि इस तरह का जानकारी और भी लोगों को मिल सके और इस जानकारी का फ़ायदा उठा सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।